चलिए दोस्तों देखते हैं। सबसे पहले आपको जाना है डायलर में। डायलर में जाने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा 3 लाइन, उसको आप प्रेस कीजिए। उसके बाद आपको जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद एडवांस सेटिंग में जाना है आपको। यहाँ पे देखिए एडवांस सेटिंग में जाने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा डायल पैड टच ट्यून्स, उसको ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद यहाँ पे देखिए डिफ़ॉल्ट ट्यून्स मिल के है, उसको प्रेस कीजिए। यहाँ पे ऑलरेडी जो डिफ़ॉल्ट है वो है, और आपको एक मिलेगा पेनो कीज, इसको आप सेट करने से आपको पेनो वाला साउंड आएगा जब आप की करेंगे डायलर में। यहाँ पे डायल पैड ट्यून्स, इसको ऑफ करने से कोई भी साउंड नहीं आएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स, लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं